कमलापति किन्नौरगढ़ के शासक निजाम शाह की रानी थी और कहा जाता है कि कमलापति इतनी सुंदर थी कि जो एक बार रानी को देख लेता था वो उनकी खूबसूरती का कायल हो जाता था। यही कारण रहा कि निजाम शाह के सगे भतीजे आलम शाह की नीयत निजाम की गद्दी और रानी पर बिगड़ गई। भतीजे ने ही राजा निजाम को जहर देकर मार दिया और सत्ता हथिया ली, जिसके बाद किसी तरह रानी कमलापति अपने बेटे नवल शाह को लेकर अपनी जान बचा के किन्नौर से भागकर भोपाल आ गई और अपने दोस्त मोहम्मद खान की मदद से वहाँ एक नया महल स्थापित करा। कहा जाता है कि मोहम्मद खान ने ही रानी के पति निजाम शाह के कातिल को मारकर रानी का बदला भी पूरा करा था, जिसके बाद मोहम्मद खान की नीयत रानी कमलापति पर बिगड़ गई और उसने रानी को पाने के लिए रानी के किले पर